अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। दोस्तों, ये सब पंजाबी बीटल नस्ल के अंदर बकरियां हैं, सब फॉर सेल के लिए हैं। और ये सब जो टोटल मार के 18-19 जानवर हैं। आप देख सकते हो माशाल्लाह बहुत ही अच्छी क्वालिटी में, बहुत ही प्यारे जानवर हैं, माशाल्लाह खूबसूरत जानवर हैं। और ये वाइट बकरा है, इसके माशाल्लाह बच्चे देखना कैसे कलर के आते हैं, बहुत ही ज़्यादा टॉप क्वालिटी के बच्चे आते हैं। ज़्यादातर तो स्किन आती है, जैसे गुलाबी स्किन में बच्चा ज़्यादा आता है, रेड वाइट बच्चे ज़्यादा आते हैं। आप बच्चे देख सकते हो माशाल्लाह कितने कितने प्यारे हैं, वाइट बच्चे भी आ रहे हैं, आप देखो कितने प्यारे बच्चे हैं माशाल्लाह। ये सब फॉर सेल के लिए है। और आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे कनेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर कनेक्ट है 9680979941। मेरा व्हाट्सएप नंबर है, नीचे स्क्रीन पर भी दिया जा चुका है व्हाट्सएप नंबर। आप मेरे से बात कर सकते हो। और टॉप क्वालिटी की फ़ीमेल आप एक साथ में अवेलेबल है। ये सब फॉर सेल के लिए, सब एक साथ में फॉर सेल है माशाल्लाह। आप देख सकते हो टोटल मिला के 19 जानवर हैं। आप मेरा यूट्यूब चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं, जो कि सबसे पहले वीडियो आप तक देखें। ये बच्चा आप देख रहे हो साथ में, ये बकरा ये बकरा है, इसके अंदर एक बच्चा बहुत अच्छा है, वो इसी बकरे का बच्चा है माशाल्लाह। बकरा बहुत ही शानदार बच्चे पैदा करता है। और आप देख सकते हो माशाल्लाह बहुत ही प्यारे प्यारे बच्चे हैं, ये देखो। और ये सब एक साथ में फॉर सेल के लिए हैं, एक दो नहीं मिलेंगे इसमें। आप मेरे फेसबुक पेज को भी लाइक करें, सद्दाम भाटी करके मेरा फेसबुक पेज है। और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब एंड लाइक करें। और नीचे कमेंट में दें कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। और आप देख सकते हो ये सब पंजाबी बीटल नस्ल के हैं जानवर माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत हैं। और ये सब वही बकरियाँ, इससे ज़्यादातर तो गाभिन है, अभी फ़िलहाल एक दो बच्चों वाली हैं, बाकी आपको फॉर सेल है। ये बच्चा बकरा साथ में मिलेगा। ये बकरे का माशाल्लाह रिजल्ट बहुत शानदार है, बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट है। आप देख सकते हो कितना ज़बरदस्त रिजल्ट है। बकरे के बच्चे के कान देखो दूसरे बच्चों के, और बिल्कुल गुलाबी स्किन में बच्चे पैदा होते हैं। आप देख सकते हो बकरा चाहे कैसा भी है, लेकिन आप बच्चे देखो माशाल्लाह ज़बरदस्त आ रहे हैं बच्चे, एक से एक बढ़कर बच्चा आ रहा है माशाल्लाह। देखने लायक ये बच्चे देखो माशाल्लाह, क्या बात कहने की, ये ज़बरदस्त बच्चे हैं। आप देख सकते हो ये साथ के सारे एक साथ में फॉर सेल के लिए है भाई।